दोस्तों, अभी आपने एक लड़की का वीडियो देखा होगा जिसमें उसने कहा है एक लड़की ने पिटवा दिया दीवानों को। अब दीवाने का जवाब क्या है, देखिएगा दीवानों का जवाब क्या है। तुम क्या पिटवाओगे हम जैसे दीवानों को, तुम क्या पिटवाओगे हम जैसे दीवानों। क्या बात है। तुम क्या पिटवाओगे हम जैसे दीवानों को, तुम क्या पिटवाओगे हम जैसे दीवानों को। तुम क्या पिटवाओगे तुम क्या पिटवाओगे हम जैसे दीवानों को। तुम तरस जाओगे हम लड़कों से दिल लगा, तरस जाओगे हम लड़कों से दिल लगाने को। प्यार में अपने फंसा लेती है हमको ऐसे, बाद में कहती है पिक्चर चलो लेकर हमको। प्यार में अपने फंसा लेती है ऐसे हमको, बाद में कहती है पिक्चर चलो लेकर हमको। भाई ने देख लिया, बापू ने देख लिया, भाई ने देख लिया, बापू ने देख लिया, घर पे जाती है घर पे जाती है भैया से मार खा। क्या पिटवाओगे हम जैसे दीवानों को। क्या बात है, वाह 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 वाह। ऐसे दीवानों को। इतने में आ गए लड़की के अब्बा देखो, इतने में आ गए लड़की के अब्बा देखो। बोले रो रो के मेरी लड़की बहुत अच्छी है, बोले रो रो के मेरी लड़की बहुत अच्छी है। शादी कर ले उससे और बर्बादी अपनी, शादी कर ले उससे और बर्बादी अपनी, इसलिए डरती इसलिए डरती है माँ घर में बहुला। क्या पिटवाओगे हम जैसे दीवानों। वाह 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 वाह। पिटवाओगे हम जैसे दीवानों। फिर से सुनिएगा भाई।